أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يأكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم إلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال غير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وبعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني لأخي هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا قصہ ختم ہو چکا تھا اور فرعون کے غرق ہونے کا قصہ بھی ہم نے دو مقامات پہ دو مختلف اور یوں سمجھ لیجئے کہ تین مقام پہ پڑھا، تھوڑا سا سورہ اعراف کے اندر، تھوڑا سا سورہ یونس کے اندر، اور تھوڑا سا سورہ قصص کے اندر. تو اب جب بنی اسرائیل نے دریائے نیل پار کر لیا ہے تو دریائے نیل کے پار ہو جانے کے بعد جو بنی اسرائیل کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام کا معاملہ رہا ہے، اپنی قوم کے ساتھ جو معاملہ رہا ہے، وہ اب ہم پڑھنے جا رہے ہیں. تو اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں کیا ہے. تو جو میں نے آیتیں تلاوت کی ہیں وہ آپ کے سامنے سورہ اعراف کی آیت نمبر 138-143 ہے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ آج اس کو پڑھیں گے. وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر، اور ہم نے پار کر دیا بنی اسرائیل کو اس سمندر کے، فاتو علی قوم، تو بنی اسرائیل کا گزر یا بنی اسرائیل ایک ایسے مقام سے گزرے، فاتو علی قوم، ایک ایسی قوم سے گزرے، یعکفون علی اصنام لہم، کہ جو اپنے بتوں کے ارد گرد مجاور بن کے بیٹھے تھے، اپنے بتوں کو گھیر کے بیٹھے تھے. یعنی ظاہر ہے کہ جو دریائے نیل پار کیا ہوگا تو کسی قبائل سے گزرے ہوں گے، کسی علاقے سے گزرے ہوں گے، ہے نا؟ اس علاقے سے جو گزرے تو ایک قوم سے ان کا سامنا پیش آیا، وہ قوم اپنے بتوں کے آس پاس جو ہے اعتکاف کیے بیٹھے تھے، ٹھیک ہے؟ اعتکاف کا مطلب ہوتا ہے گھیر کے بیٹھنا، ہے نا؟ یعکفون، کہ وہ ان بتوں کو گھیر کے بیٹھے ہوئے تھے، علی اصنام، اپنے بتوں کو. قالوا یا موسیٰ اجعل لنا الہا کما لہم الہۃ، کیا؟ تو پھر بنی اسرائیل نے کہا، یا موسیٰ، اے موسیٰ، ہمارے لیے بھی ایک ایسا معبود بنا دیجئے جیسا معبود ان کا ہے. قال انکم قوم تجہلون، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم یقیناً بہت جاہل قوم ہو. یعنی اپنی قوم سے کیا کہا؟ کہ تم یقیناً بہت جاہل قوم ہو. تو آگے موسیٰ علیہ السلام نے اس کا جواب دیا ہے، وہ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، لیکن پہلے اس آیت کو ذرا سمجھ لیں. وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر، اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے دریا کے کو پار کرنے کو اپنی طرف منسوب کیا ہے. اور ویسے حقیقت یہ ہے کہ تمام معاملات اللہ کی طرف لوٹتے ہیں، ہے نا؟ ہر جو ایکشن ہوتا ہے، فعل جو دنیا کے اندر ہوتا ہے، اس کا فاعل در حقیقت اللہ کی ذات ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو انسان اپنے تئیں کوئی کام کر بھی رہا ہوتا ہے تو اللہ کے کرنے سے ہوتا ہے نا، اللہ کے قوت دینے سے ہوتا ہے. اگر آپ نے اپنے ذہن سے کوئی چیز ایجاد کی ہے تو وہ ذہن بھی اللہ نے بنایا ہے، اس میں خیالات بھی اللہ نے پیدا کیے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک خیال کے بعد دوسرے خیال کے پیدا ہونے کے لیے جو سیکوینس کی ضرورت ہے اور جس قسم کے نیورل سگنلز کی ضرورت ہے، اس کی صلاحیت بھی آپ کے اندر اللہ نے رکھی ہے. باتوں کو سمجھنے کی، اس کو آرٹیکولیٹ کر کے، اس کو 3-4-5-6 باتوں کو سمجھ کے کنیکٹ کر کے، ڈاٹس کنیکٹ کر کے، چیزوں کی ایک نئی تخلیق، ایک نئے انداز میں چیزوں کو بنانے کی صلاحیت اور نئی ایجاد کی صلاحیت بھی آپ کو اللہ نے دی. تو حقیقتاً جو ہے وہ فائل جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے. تو اللہ نے کہا کہ ہم نے بنی اسرائیل کو پار کرا دیا سمندر کو، فاتو علی قومی یعکفون علی اصنام لہم،
तो उनका गुजर एक ऐसी कौम से हुआ जो अपने बुतों के इर्द गिर्द एतकाफ़ किए बैठे थे, घेर के बैठे थे। तो कालू या मूसा, तो बनी इसराइल ने कहा कि ए मूसा हमारे लिए भी ऐसा कोई माबूद बना दीजिए जैसा इनका है। ठीक है, तो मूसा अलैहिस्सलाम को ज़ाहिर है इस पर शदीद गुस्सा आया होगा और फिर उस पर मज़ीद जो हम आगे कलाम करेंगे। उन्होंने कहा, काला, उसने कहा, इन्नकुम कौमुन तजहलून, कि बेशक तुम जो हो बहुत जाहिल कौम हो। आप ज़रा तसव्वुर कीजिए कि अभी बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने फिरौन से आज़ादी दिलाई है, और आज़ादी भी ऐसी वैसी नहीं, बिल्कुल सुपर नेचुरल तरीके से आज़ादी दिलाई, यानी कोई जंग नहीं हुई। जंग होती तो एक नेचुरल तरीका लगता है ना, जंग के ज़रिए फतह जो होती है वो बज़ाहिर एक नेचुरल तरीका लगता है ना। जो इंसान दुनिया के अंदर जिन कवानीन के तहत इंसान रहता है, मजबूत कौम होती है वो जंग लड़ती है, कमज़ोर पर फतह पा लेती है। बाज़ दफ़ा कमज़ोर अकवाम भी मजबूत के ऊपर फतह पा लेते हैं, इसकी मिसालें जो है वो करोड़ों हैं दुनिया की इंसानी तारीख में। लेकिन अगर जंग भी ना लड़नी पड़े और दरिया को अल्लाह ताला ने मुआजज़ाती तौर पे फाड़ के उसमें से मूसा अलैहिस्सलाम के कौम को निकाल दिया, तो ज़ाहिर है कि अल्लाह की बहुत बड़ी निशानी थी, बहुत बड़ा अल्लाह का करम था उनके ऊपर। इसके बावजूद उनकी नाशुक्री का आलम यह था और उनकी अकीदा तौहीद से गैर वाबस्तगी का आलम यह था कि जैसे ही वो दूसरी कंट्री में दाखिल हुए, दूसरे ममालिक में दाखिल हुए, जब उन खित्ते में पहुँचे तो वहाँ की कौमों को देखा कि ये तो बुतों की इबादत कर रहे हैं। अच्छा, बनी इसराइल निकले थे मिस्र से, मिस्र में भी बिलउमूम शिर्क का माहौल था। अगरचे बनी इसराइल कम से कम, यानी यूँ समझ लीजिए कि अकीदे के तौर पे तौहीद को तस्लीम करते थे, वो मानते थे कि बुत परस्तिश जो है बहुत बड़ा गुनाह है, ठीक है, लेकिन उनके अंदर जहालत का एलिमेंट और उनके अंदर नाशुक्री का एलिमेंट इतना ज़्यादा था कि अभी अभी अल्लाह ने उनको जो है वो आज़ादी दिलाई फ़िरौन से और फ़िरौन के अज़ाब से, और अभी अभी इतने मुआजज़ाती तौर पे अल्लाह ताला ने दरिये को फार के इनको पार कराया, और फौरन जो है ये ऐसी कौम के पास से गुजरते हैं जो बुत परस्तिश में मुब्तिला है, तो फिर ये भी तमन्ना करने लगते हैं कि मूसा हमारे लिए भी ऐसा कोई माबूद होना चाहिए, हमें भी तो कुछ हो। सारी दुनिया के लोग जो हैं किसी चीज़ को मिट्टी से, पत्थर से और दीगर चीज़ों से बना के पूजते हैं, हमारा अल्लाह का भी तो कुछ इस तरह मुजस्मा होना चाहिए। तो ये उन्होंने कहा कि जाल लना इलाहन कमा लहुम इलाहतुन, इसी तरह जैसे इनके पास इलाह है, इनके पास जो माबूद है, हमारे माबूद का भी कोई मुजस्मा बना दीजिए। उन्होंने ये नहीं किया कि हमारे लिए भी कोई बुत बना दीजिए इनके जैसा, नहीं, उन्होंने कहा अल्लाह का मुजस्मा कोई बना दीजिए, ये और बहुत बड़ा शिर्क है। अला इन्नकुम कौमुन तजहलून, तो उन्होंने कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम बहुत बड़े जाहिल कौम। ठीक है, अच्छा, ये सोचने में बड़ी अजीब सी बात लग रही है कि यार बनी इसराइल बड़े नाशुक्र कौम थे, अभी अल्लाह ने उनको आज़ादी दी और अभी फ़ौरन जो है वो ये करने लगे, कुफर करने लगे, फ़ौरन शिर्क करने लगे। लेकिन मैं आगे आपको चंद बातें बताऊंगा तो आपको समझ में आएगा कि उम्मत मुसलमा जो है वो भी कोई बहुत पीछे नहीं है बनी इसराइल से बहुत से मामलात के अंदर। और चूँकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है कि तुम भी उसी तरह गुमराह होगे, तुम भी उसी तरह जो है बनी इसराइल के तरीके की कदम ब कदम पैरवी करोगे जैसे एक जूता अगला जूता जो कि इत्तबा पिछला जूता करता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि ये उम्मत भी ऐसी गुमराही में मुब्तिला होगी, गुमराही की शक्लें तब्दील हो जाती हैं, गुमराही की असल तब्दील नहीं होती, तो उस पर इंशाल्लाह बात करेंगे। इन हाउलाई मुतबरुम मा हुम फीही वबातिलुन, अब मूसा अलैहिस्सलाम ने शिर्क जो वो कर रहे थे, उनके आसपास जो दूसरी कौमें शिरक कर रही थी उनके ताल्लुक से बताया मूसा अलैहिस्सलाम ने कि इन हाउला, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारे बुतान जो तुम देखते हो, बहुत सारे बुत जो तुम देखते हो, मुतबरुम मा हुम फीही, ये सब के सब बर्बाद हो जाने वाले हैं, सब के सब ख़त्म हो जाने वाले हैं, ये सब के सब जो है वो नलीफाई हो जाने वाले हैं, और इनके साथ जितनी चीज़ें हैं, यानी जो भी चीज़ इस शिरक के साथ वाबस्ता है उसका अल्टीमेट अंजाम क्या है, अल्टीमेट अंजाम है ये बातिल है, ये ख़त्म हो जाने वाला है, जहन्नम में जाने वाली चीज़। मा कानू या अमलून, और जो आमाल भी ये लोग कर रहे हैं वो सारे के सारे बातिल हो जाएंगे, और बिलाखिर यही आमाल इनके जहन्नम में जाने के रीज़न बन जाएंगे, है ना। तो इस एतबार से मूसा अलैहिस्सलाम ने शिर्क के कोई अकली बहुत लंबा चौड़ा फ़लसफ़ा नहीं दिया और इल्म कलाम से जो है शिर्क को के इब्ताल को वाज़ह नहीं किया, बल्कि एक फितरी दलील दी। सारी अकली दलीलें अपनी जगह सही हैं, यानी शिर्क को रद्द करने के लिए जो अकली दलाइल दिए जाते हैं वो सारी बातें अपनी जगह सही हैं, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने जो असलूब इख्तियार किया है वो बहुत फितरी है। और फितरी ये है कि किसी भी चीज़ के अंजाम को उस चीज़ के सही और गलत होने का रीज़न करार दिया जाए। मिसाल के तौर पर शिर्क जो है वो अपने आप में गलत है, इसके लिए हज़ारों अकली दलाइल दिए जा सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ा रीज़न जिसकी वजह से है शिर्क जो है गलत है, सबसे बड़ा रीज़न जिससे इंसान को शिर्क से बचना चाहिए और शिर्क से दूर रहना चाहिए और शिर्क के मुखालिफ तौहीद को अपनाना चाहिए, वो ये है कि शिर्क बिल आखिर इंसान को जहन्नम में ले जाने वाली चीज़, शिर्क बिल आखिर जो है वो ख़त्म हो जाने वाली चीज़,
और शिर्क जो है वो हकीकत पर मबनी नहीं होती है। यानी अगर आप किसी को अल्लाह के मासिवा इबादत कर रहे हैं तो वाक़ेअतन वो शख्स जिसकी भी आप इबादत कर रहे हैं वो कायनात में किसी चीज़ का इख्तियार नहीं रखता। और आपने ये तसव्वुर कर रखा है कि वो शख्स जो है, वो बुत जो है, वो बड़ी हस्ती जो है वो इख्तियार रखता है, वो या आपने हकीकत के मासिवा किसी और चीज़ को बुनियाद बना के किसी और के आगे हाथ फैलाए। तो शिर्क बुनियादी तौर पे हकीकत पे बेस नहीं होता और जहन्नम में ले जाने वाली चीज़ होती है। तो ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट दलायल हैं शिर्क के खिलाफ। अपार्ट फ्रॉम ऑल द दलायल्स, अकली दलायल जो अपनी जगह मौजूद हैं, जैसे मैं उस पर आऊँगा इंशाल्लाह, लेकिन कुरान मजीद पे अगर आप गौर करते हैं और कुरान मजीद का मुताला शुरू से लेकर आखिर तक करते हैं, आपको आलिम होने की ज़रूरत नहीं अगर आप तर्जुमा ही पढ़ते हैं सिर्फ शुरू से लेकर आखिर तक, तो एक बात आपके जहन पे वाजह हो जाएगी कि इंसानियत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम और ह्यूमैनिटी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम वो नहीं है जो हम समझते हैं। ठीक है, किसी भी चीज़, किसी भी प्रॉब्लम का सलूशन तो तब हो सकता है ना सही, जब आप प्रॉब्लम को सही से समझें। एक डॉक्टर के पास जाएं, अगर वो बीमारी को ही डायग्नोसिस नहीं कर पाए, उसका सही से डायग्नोज नहीं कर पाए बीमारी का, वो कभी भी सही दवा नहीं दे सकता। तो किसी बीमारी को पहले समझना ज़रूरी है, बाद में उसका सलूशन देना है, है ना। अगर हम बीमारी को ही नहीं समझते, सिर्फ सरसरी समझेंगे, ऊपरी ऊपरी समझेंगे, तो कभी भी सलूशन जो हम देंगे वो मुअस्सर नहीं हो सकता, वो सही जगह पहुँच नहीं सकता, है ना। जैसे देखते हैं बाज़ डॉक्टर अगर हड़बड़ी मतलब जल्दी में कोई डायग्नोसिस करते हैं तो गलत डायग्नोसिस हो जाती है, तो दवा उतनी अच्छी नहीं लग पाती। लेकिन जो डॉक्टर बहुत तजर्बेकार होते हैं, वो अच्छे से समझते हैं कि ये बीमारी, इस ये सिम्टम्स जो हैं वो दरअसल इस बीमारी के नतीजे में हैं, तो वो सिर्फ सिम्टम को नहीं देखते, बीमारी के असल को देखते हैं, है ना। तो बीमारी के असल को समझना ज़रूरी है, तभी सोल्यूशन जो है सही हो सकता है। तो कुरान मजीद के मुताले के बाद एक चीज़ किसी भी सादा जहन इंसान पर वाजा हो जाएगी, वो ये कि इंसानियत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम वो नहीं है जो हम समझते हैं। हम क्या समझते हैं? सबसे बड़ी प्रॉब्लम है गरीबी। गरीबी भी प्रॉब्लम है, मैं मना नहीं कर रहा इस बात से। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है यूं समझ लीजिए कि वॉर, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ड्रग्स, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इन्वायरमेंट, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है लोगों का बेजा कत्ल हो जाना, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और भी जितनी हज़ारों यानी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हों, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हों, ठीक है, इखलाकी प्रॉब्लम्स हों। हम कहते हैं इंसानियत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि वो इंसानों के अखलाक अच्छे नहीं, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि इंसान इंसान के हकूक़ को नहीं समझ रहा, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि इंसान इंसान की जान की अहमियत को नहीं समझ रहा। ये सारी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन ये प्रॉब्लम की असल नहीं है, ये सिम्टम है। समझिए बात को, असल प्रॉब्लम क्या है? कुरान मजीद के मुताले से एक बात समझ में आती है, चूँकि शिर्क और कुफ्र की बात आ गई है तो ये बात आपके सामने वाजा होनी चाहिए कि एक सादा इंसान भी जब कुरान का मुताला करेगा, खालिक की तरफ से कलाम जो उतरा है, जो इंसानियत का पैदा करने वाला है, इंसानियत को चलाने वाला है, इंसान की हर हर हरकत, हर हर फेल, हर हर यूं समझ लीजिए कि एक्शन से बखूबी वाकिफ़ है, और इंसानी जहनी सलाहियतों से, इंसान की कलबी सलाहियतों से, इंसान की तमाम कामयाबियों नाकामयाबियों से वाकिफ़ है, वो हस्ती जो इंसानियत का प्रॉब्लम बता रही है, दर हकीकत वही इंसानियत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, और वो प्रॉब्लम है कुफ्र। ये बात ज़बानी सतह पे हम में से हर कोई मानता है, लेकिन इस पे गौर नहीं करते लोग। इंसानियत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम कुफ्र है, नाशुक्री, या फिर गलत चीज़ की शुक्रगुजारी। गलत चीज़ की शुक्रगुजारी इज़ ऑल्सो नाशुक्री। मिसाल के तौर पे मैं आपको अपने यहाँ दावत दूँ और बेहतरीन बिरयानी और कबाब और पाया और बेहतरीन चीज़ें तैयार करके रखूँ आपके लिए, आप आएँ बहुत शौक़ से, आपने बहुत लजीज़ खाना खाया, और फिर खाना खाने के बाद जो है आप चम्मच उठा के चम्मच को थैंक यू बोलने लगे कि आई थैंक यू स्पून, ठीक है, आप प्लेट उठाएं और प्लेट को बोलने लगे थैंक यू प्लेट तुम में रख के मैंने खाया, चावल का दाना उठाएं उसको हाथ में लेके कहने लगे थैंक यू चावल, तो ये बेवकूफ़ाना भी लगेगा, हंसी भी आएगी, और अगर हसास इंसान होगा सामने वाला तो उसको गुस्सा भी आएगा, ठीक है। तो पता ये चला कि जिन ज़राए के ज़रिए कोई चीज़ हासिल की जाती है, वो ज़राए अपने आप में काबिल तारीफ़ नहीं होते। उन ज़राए को कुव्वत बख्शने वाला, उन ज़राए को रीज़न बनाने वाला असल में तारीफ़ के लायक होता है। अगर मेरी आप वहाँ पे आके अगर मुझे थैंक यू कहेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा, लेकिन अगर आप स्पून को थैंक यू करने लगेंगे तो बहुत ही बेवकूफ़ाना एक्शन लगे, क्योंकि आप ये कह रहे हैं कि आप फिर दलील ये देने लगे नहीं, इस स्पून की मदद से मैंने जो है चावल खाया और बिरयानी खाई और कबाब खाया, तो मैं इसीलिए स्पून को थैंक यू बोल रहा हूँ।
लेकिन और मुझे थैंक यू बिल्कुल नहीं बोल रहे हैं, या बोल भी रहे हैं तो यानी आप यानी स्पून को भी उसमें इंक्लूड कर रहे हैं। ये बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है, अल्लाह का एग्जाम्पल मखलूक के एग्जाम्पल पर सेट नहीं हो सकता सही तरीके से। लैसा कमसल ही शहीन, उसके जैसी कोई शय नहीं, उसकी कोई मिसाल ही नहीं बयान की जा सकती। लेकिन अच्छी मिसालों के ज़रिए अल्लाह ताला के मुआमलात को समझने की कोशिश की जा सकती है, कमा हक्कहू नहीं समझा जा सकता। इसलिए इस पे मज़ीद जो है वो यानी गलत रिजल्ट्स डिराइव ना किए जाएं। बस बताना ये मकसूद है कि जो असल देने वाली ज़ात होती है, देने वाली हस्ती होती है, वो शुक्रगुजारी की मुस्तहिक होती है। ठीक है, वो शुक्रगुजारी की असल इस्तेहकाक रखती है। तो अल्लाह के माँ सिवा दूसरे ज़रियों को, अगर मैं अल्लाह को छोड़ के सूरज को पूजा करने लगूँगा, सूरज की तारीफ़ करने लगूँगा कि कितना बेहतरीन चीज़ है, मुझे धूप देता है, लेकिन दर हकीकत सूरज को जो कुव्वत बख्शी है और एक सर्टेन मुकाम पर रखा है सूरज को अल्लाह ताला ने, एक कशिश कायम रखी है अर्थ के साथ जिसकी वजह से अर्थ जो है उसके चारों तरफ घूमती रहती है, ये सारी चीज़ें जो है ये मामलात अल्लाह के अता करने से हुए। तो असल शुक्र का जो मुस्तहिक है वो अल्लाह के साथ। और इंसानियत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वो अल्लाह के माँ सिवा दूसरी हस्तियों के शुक्रगुजार हो जाते हैं, अल्लाह के कम हक़ शुक्रगुजार नहीं होते। अच्छा, ये चीज़ सिर्फ बुत परस्ती की हद तक नहीं है, हमारे ज़िंदगी के मामलात के अंदर भी है। कोई आदमी अगर हमारा काम करवा देता है तो उसको आप शुक्रगुजारी के चंद कलिमात कह देते हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन आपको हकीकत में ये समझना चाहिए कि ये काम अल्लाह के करवाने से उस आदमी के ज़रिए हुआ है। अब अगर आप उस आदमी के एहसानमंद हो जाएं, उस आदमी के रजाजोई के लिए खुश मतलब हराम और हलाल सब कुछ करने लग जाएं, जस्ट बिकॉज ही हैज़ हेल्प्ड यू टू अटेन समथिंग, ही हैज़ हेल्प्ड यू इन सम ऑफ योर वर्क, तो ये अमल अपने आप में बेवकूफ़ाना होगा। ठीक उसी तरह जैसे आप स्पून को थैंक यू बोल रहे थे, क्योंकि उस आदमी को अल्लाह ने ज़रिया बनाया आपने चंद ज़बानी कलिमात के ज़रिए, या जो भी इंसानी तरीक़ा होता है उसके ज़रिए शुक्रगुजारी उसकी कर दी, दैट इज़ ऑल राइट। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि वो इस उस इंसान के करने की वजह से वो काम हुआ है, अल्लाह के को इक्वेशन से हटा देते हैं, अल्लाह की रजाजोई को इक्वेशन से हटा देते हैं, और उस इंसान की रजाजोई के लिए हराम और हलाल दोनों करने लग जाते हैं, गोया आपने अमली तौर पे ये साबित किया कि ये इंसान है असल फायल। अल्लाह राजी हो नाराज हो उससे मतलब नहीं है, अगर ये इंसान नाराज हो जाएगा तो मेरा काम रुक जाएगा। ये दर हकीकत अमली शिर्क है, अमली शिर्क है, ये अकीदे का शिर्क नहीं, ये अमली शिर्क है। और ये अमली शिर्क सुबह शाम दिन रात बहुत दफ़ा हम करते हैं। बाज़ दफ़ा हम लोग जो है वो गलत काम करने में ये दलील देते हैं कि अगर ये गलत काम नहीं करेंगे तो फ़लाँ इंसान जो है बुरा मान जाएगा, अगर हम ये फ़लाँ मजलिस में शिरकत नहीं करेंगे तो फ़लाँ लोग जो है बुरा मान जाएंगे, और अगर हम अपने चंद चीज़ों का इजहार नहीं करेंगे तो फ़लाँ लोग बुरा मान जाएंगे। उसमें हराम और हलाल के तमीज़ को हम पीठ पीछे डाल देते हैं। तो गोया हमने अमली तौर पे ये साबित करने की कोशिश की कि अगर हम इन इंसानों को, इन चंद मखसूस लोगों को खुश नहीं रखेंगे, अल्लाह चाहे खुश हो चाहे नाराज़ हो, हमारा काम रुक जाएगा। तो अमली तौर पे हमने उन हस्तियों को, उन ख्यालात को, उन तसव्वुरात को, उन लोगों को अल्लाह का कायम मुकाम ठहरा दिया, जो कि एक अमली शिर्क है। ठीक है, तो ये कहना कि बनी इसराइल बड़े बेवकूफ़ थे, देखो कैसे यानी अभी अल्लाह ने आज़ाद कराया और अभी जो है वो बुतों के पीछे पड़ गए, ये अपने आप में बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये ना समझें कि हम ऐसा नहीं करते हैं। हम उस दर्जे में नहीं करते, जाहिर है हम बुत परस्ती नहीं करते, खुला यानी जिनको कहते हैं कि बिल्कुल वाज़ह शिर्क नहीं करते, लेकिन शिर्क के एलिमेंट हमारे ज़रिए भी होते हैं। जब हम ये समझते हैं कि अगर हम इंसानों को खुश नहीं रखेंगे गलत करके, तो हमारे दुनिया के काम जो है रुक जाएंगे, हमारा जीना दोभर हो जाएगा, है ना, हम जो है वो सुकून से ज़िंदगी नहीं गुजार सकेंगे। अगर हमने चंद चीज़ों का दिखावा नहीं किया तो मामला ये होगा कि हमारी जो रोज़ी रोटी बंद हो जाएगी। अगर हमारा ये अकीदा है तो गोया हमने ये समझा कि अल्लाह देने वाला नहीं है, ये लोग देने वाले हैं। अच्छा, हलाल चीज़ के हद तक तो ठीक है, लेकिन जब मामला हराम का आ जाए, हराम भी यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन जो असल देने वाला है, असल रोकने वाला है, असल अजाब देने वाला है, असल सवाब देने वाला है, उसकी रजाजोई को पीछे करके अगर मैं हराम काम किसी मखलूक की रजामंदी के लिए करने लग जाऊं, तो इसका लाजमी मतलब ये है कि मेरे दिल में उस मखलूक की खुशनूदी अल्लाह की खुशनूदी से ज़्यादा अहम है। ये अमली शिर्क है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं, और ये हम करते हैं। बहुत से काम दुनिया के अंदर हम करते हैं जो सिर्फ इस वजह से कि फ़लाँ साहब को बुरा ना लग जाए, फ़लाँ भाई को बुरा ना लग जाए, और उसमें दलील ये देते हैं कि इस्लाम में दूसरों का दिल दुखाना मना किया गया। बिल्कुल मना किया गया, इस्लाम में किसी का दिल नहीं दुखाना, लेकिन अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी करके किसी को खुश भी
नहीं करना है। बुखारी शरीफ की हदीस हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा को ख़त लिखा और कहा मुझे कोई नसीहत कीजिए। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने वो ख़त वापस लिखा और सलाम मसनून के बाद फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने ये ख़ुद अपने कानों से कहते सुना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर कोई बंदा अल्लाह की रज़ा जोई के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए मखलूक को वक्ती तौर पे नाराज कर देता है, अब जानबूझ के नहीं, डिलिबरेटली नहीं करना है, जानबूझ के नहीं करना, समझिए, लेकिन कभी कभी इनएविटेबल हो जाता है, कभी कभी अवॉइड नहीं कर सकते आप, टकराव हो जाता है, स्पेशली अगर आप जो है कुफ्र डोमिनेटेड सोसाइटी के अंदर रहते हैं, बुराई डोमिनेटेड सोसाइटी के अंदर रहते हैं, तो बहुत सी सिचुएशन ऐसी आएगी जब आप इनएविटेबल हो जाएगा, मखलूक को आपको नाराज़ करना पड़ जाएगा। तो अम्मा आयशा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब कोई बंदा अल्लाह को राज़ी करने के लिए मखलूक को नाराज़ कर देता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे खुश हो जाता है और धीरे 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 मखलूक को भी उससे राज़ी कर देता है। और ये दुनिया गवाह है, ऐसा हज़ारों लाखों करोड़ों मरतबे इंसानी तारीख में हुआ। फिर आगे फरमाती हैं आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कि फिर रसूलुल्लाह ने फरमाया कि और जो बंदा अल्लाह को नाराज़ करके मखलूक को राज़ी करने में लगा रहता है, अल्लाह ताला मखलूक को भी उससे नाराज़ कर देते हैं और ख़ुद भी उससे नाराज़ हो जाते हैं। और ये भी चीज़ दुनिया में देखने आती है, जो शख्स जो है अपने उसूलों को, अपने इस्लामी कवायद को पीछे पीठ पीछे रख के हमेशा लोगों को खुश करने के लिए, दिखावा करने के लिए बहुत सी चीज़ें करता रहता है, उसकी सोसाइटी के अंदर भी कोई इज्जत नहीं होती, उन लोगों के निगाह में भी उसकी कोई इज्जत नहीं होती, बल्कि उसकी मिसाल जो ऐसे कुत्ते की सी होती है जो ज़बान निकाल के हाँपता रहता है जब आप उसको दौड़ाएँ, और नहीं दौड़ाएँ तो भी हाँपता रहता है। तो यानी अल्लाह की रज़ा जोई हमारे प्राइम होनी चाहिए। अगर अल्लाह की नाराज़गी को हमने हासिल कर लिया सिर्फ इस वजह से कि लोग खुश हो जाएँ, लोग हमें अच्छा समझने लगें, लोग हमेशा सही समझने लगें, तो फिर ये मामला है अमली शिर्क का, ठीक है। अच्छा, ये हलाल चीज़ में हो तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन हराम चीज़ में ये बिल्कुल इसकी कोई गुंजाइश नहीं, इसकी कोई गुंजाइश नहीं हराम चीज़ों के अंदर, ठीक है। इसलिए हमारे दिलों के अंदर, हमारी ज़िंदगी के ओरिएंटेशन के अंदर अल्लाह की रज़ा प्राइमरी होनी चाहिए, और अल्लाह की रज़ा कभी भी दिखावे से नहीं आ सकती। आप दिखावे के लिए बहुत सी चीज़ें करते रह जाएँ, दिखावा करते रह जाएँ, बनावटी काम करते रह जाएँ, अल्लाह उससे कभी राज़ी नहीं होगा। दिल से अगर आप खालिस अल्लाह की रज़ा जोई के लिए काम करते हैं, अल्लाह आपसे राज़ी होगा और धीरे धीरे मखलूक को भी आपसे राज़ी कर देगा। खुद हुजूर का एग्जांपल सबसे बेहतरीन मौजूद है। मक्का के अंदर आपने दावत शुरू की, जो लोग सीरत के प्रोग्राम में अटेंड कर रहे हैं वो महसूस करेंगे इस बात को कि आपकी कितनी मुखालफत हुई, और फिर अल्लाह ताला ने धीरे धीरे रास्ते बनाते चला गया, और यहाँ तक कि मदीने के अंदर जो आपकी रियासत कायम हुई और फिर फतह मक्का हुआ है, तो वही जो आपके सबसे शदीद तरीन दुश्मन थे वो हाथ बांध के आपके सामने खड़े थे, और आप जो है फातिहाना हैसियत से मक्का के अंदर दाखिल हो रहे थे। ये बातें कहना आसान है, करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो बस ये है इस्लाम की असल, ये है कि अल्लाह की रज़ा जो है कोर पे हो, और अल्लाह की रज़ा के बाद मखलूक को भी बेवजह नाराज़ नहीं करना है, बेवजह किसी को तकलीफ़ नहीं देनी। लेकिन बहुत सी सिचुएशन ऐसी आएगी, प्रैक्टिकल सिचुएशन, जिसमें बग़ैर दिल दुखाए आप अल्लाह को राज़ी नहीं कर सकते, वैसे मौके पर अल्लाह की रज़ा असल होनी चाहिए, ठीक है। तो इस बात को समझें, और यही जो है वो इस्लाम में तौहीद की असल है। और जो ये कुफ्र है, जो इंसानियत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, कुरान मजीद में सबसे बड़ी तरदीद इसी की मौजूद है, तौहीद के ज़रिए। और कुफ्र और शिर्क पैदा ही इसलिए होता है कि बंदा तौहीद को नहीं समझ रहा होता है। बनी इसराइल ने यहाँ शिर्क इसलिए किया क्योंकि वो अल्लाह की आज़मत, अल्लाह की बुलंदी, अल्लाह के यूँ समझ लीजिए कि आला हैसियत से वाकिफ़ नहीं थे, है ना। तो इन चीज़ों की समझ भी बहुत ज़रूरी है। अगर हम इन चीज़ों को नहीं समझेंगे और फिर बेवजह की बातें करेंगे और कहेंगे कि हमें फ़तह नहीं मिलती, दुनिया के अंदर कामयाबी नहीं मिलती, और जो है वो हम ज़लील हो रहे हैं, बुनियादी बात यह है कि अगर आपने कुरान के बुनियादी मैसेज को नहीं समझा तो अल्लाह की नुसरत कैसे आपके साथ आ सकती, कभी नहीं आ सकती। अमली शिर्क सुबह शाम आप करते हैं, ठीक है, तो कैसे अल्लाह की मदद आ सकती, नहीं आ सकती ना। तो ये वाली बात है, बनी इसराइल के इस लेसन में हमें ये समझने की ज़रूरत है। और मूसा अलैहि सलाम ने वाज़ह तौर पर कह दिया कि ये तमाम शिर्क जो तुम ये लोग कर रहे हैं ये सब के सब तो बर्बाद होने वाले हैं। और यही मामला दुनिया के अंदर भी है कि कोई मखलूक आपका अल्टीमेटली कोई फ़ायदा पहुँचा ही नहीं सकती। 2-4 रुपए का ज़ाहिरी तौर पे आपको लगेगा कि हाँ ये फ़ायदा हो गया, ये फ़ायदा हो गया, लेकिन वो फ़ायदा भी उतना ही है जितना अल्लाह ने चाह लिया आपके लिए, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी कि इंसान अल्टीमेट पावरफुल अल्लाह को नाराज़ कर ले सिर्फ इस वजह से कि चंद लोग जो हैं वो खुश हो जाएं। वो भी कुछ ख़ास खुश नहीं होने वाले, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान सादिक़ से ये बात कही जा चुकी है
कि जो मखलूक की रजामंदी के लिए अल्लाह को नाराज करता है, अल्लाह भी नाराज होता है, मखलूक भी नाराज होती है, उसकी कोई इज्जत नहीं बचती सोसाइटी के अंदर। ठीक है, तो और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये तमाम चीज़ें जो हैं बातिल होने वाली हैं, ख़त्म होने वाली हैं। قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين, क्या तुम अल्लाह के माँ सिवा किसी और को इलाह चाहते हो, किसी और की मोहब्बत चाहते हो, किसी और की रजाजोई चाहते हो, हालांकि अल्लाह ने तुम्हें तमाम आलम पे, तमाम जहां वालों पे फजीलत अता की है, सबसे बड़ा मुकाम तुम्हें दिया है, तुम्हें नबियों की बैसत हुई, तुम्हें जो है वो फिरौन जैसी अजीम व शान सल्तनत के ऊपर फतह दी अल्लाह ताला, उनसे निजात दी तुम्हें। गोया मूसा अलैहिस्सलाम इनामात का जिक्र कर रहे हैं, और इन इनामात का जिक्र भी इसलिए कर रहे हैं ताकि बनी इसराइल को अल्लाह के वजूद, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की अजमत का एहसास पैदा हो, ठीक है, और वो शिर्क और बुतपरस्ती से दूर रहें। वह इज़ अनजैना अकुम मिन आले फिरऔन, और जब अल्लाह ने तुम्हें निजात दी फिरौन से, यसूमूनकुम सू अल अज़ाब, जो तुम्हें बहुत दर्दनाक अज़ाब देता था। गोया मूसा अलैहिस्सलाम ने, और ये आम असलूब रहा है और ये तरीक़ा बहुत इफ़ेक्टिव होता है कि अल्लाह की इनामात बंदों को याद कराए जाएँ जब उन्हें दावत दी जाए ना, हमेशा याद रखिए, और ये असलूब सीखने की है, तबलीग का ये असलूब जो है सीखना चाहिए, हमें अल्लाह की इनामात को याद कराना है। ठीक है, दूसरी चीज़ तबलीग में दो ख़ास बातें हैं, एक तो ये कि अगर तौहीद की दावत देनी है तो सबसे पहले अल्लाह की इनामात को अच्छे इफेक्टिव वे में, नॉट यूजिंग नेसेसरीली द सेम वर्ड्स दैट मूसा अलैहिस्सलाम इज़ यूजिंग, यू कैन यूज़ डिफरेंट वर्ड्स, बिकॉज ये वर्ड्स जो हैं, ये इनामात जो हैं, वो केस टू केस वेरी करते हैं ना, तो हमें इनामात गिनाने का तरीका जो है वो एज इट इज़ कॉपी नहीं करना, बल्कि एलिमेंट को कॉपी करना, वो ये कि अल्लाह की इनामात अगर सही और मुअस्सर तरीके से याद दिलाए जाएँ तो बंदे को वो अल्लाह से करीब करते हैं। दूसरा तरीका ये कि दावत देने वाला ख़ुद जो है अकीदा तौहीद में बहुत पुख्ता हो, ख़ुद अपने आज़म में, अपने इरादों में, अपने अल्लाह ताला से मोहब्बत में और अल्लाह से कुर्बत में, नॉट नेसेसरीली नबी के लेवल पे हो, कोई नहीं पहुंच सकता, नॉट नेसेसरीली सहाबा के लेवल पे हो, अब उम्मत में कोई दूसरा तबका वहाँ नहीं पहुंच सकता, लेकिन कम से कम एक बुनियादी अकीदा मजबूत होना चाहिए, पर्सनैलिटी में स्ट्रेंथ होना चाहिए, ढीलापन नहीं होना चाहिए, है ना, ये सारी चीज़ें जो है वो दावत को इफ़ेक्टिव बनाती हैं। ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम ने याद दिलाई अल्लाह ताला की नेमतें, यसूमूनकुम सू अल अज़ाब, जो तुम्हें बहुत दर्दनाक अज़ाब देते थे, युक़त्तिलून अबनाअकुम व यस्तहयून निसाअकुम, वो तुम्हारे बेटों को कत्ल करते थे और तुम्हारी औरतों को ज़िंदा रखते थे, इस पर तफसीली कलाम जो हम कर चुके हैं ऑलरेडी, वफ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम, और बेशक ये बहुत बड़ी आजमाइश थी, बहुत बड़ा टेस्ट था, बहुत बड़ी यानी बला थी अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए। तो ये वो मामला है जो मूसा अलैहिस्सलाम ने वादा किया, मूसा अलैहिस्सलाम ने यानी यूँ समझ लीजिए कि अल्लाह की नेमतों को रीकाउंट किया बनी इसराइल को शिर्क से बचाने के लिए, और अमली शिर्क का जो पहलू है वो भी हमारे जहन पर वाज़ा होना चाहिए जो हमसे सुबह शाम होता है। वअदना मूसा सलासीन लैलतन व अतममनाहा बिअश्रिन फतम मिक़ातु रब्बिही अरबईन लैलतन, और हमने मूसा से वादा लिया 30 रातों का, सलासीन लैलतन, 30 रातों का वादा लिया, व अतममनाहा बिअश्रिन, और फिर उस पर 10 मजीद जो हैं, 10 यानी 10 रातें और उस पर मजीद इजाफा की, फतम मीक़ातु रब्बिही अरबईन लैलतन, तो इस तरह अल्लाह की मुद्दत जो है, अल्लाह से मुलाकात की मुद्दत मूसा अलैहिस्सलाम से तय हो गई थी और अल्लाह ने वादा ले लिया था 40 रातों का। अरबी में गिनती जो है ना वो एंड करके लिखी जाती है, जैसे अपन इंग्लिश में 23 बोलते हैं ना, तो अगर उसी को अरबी में बोलेंगे तो वो बोलेंगे 3 and 20, जैसे मिसाल के तौर पे आपको बोलना है कि 23 किताबें हैं तो आप बोलेंगे सलासतु व इशरून किताबत, कि 3 and 20 किताबें यानी 23, तो अरबी में यानी वो जो गिनती होती है ना वो एंड करके होती है, तो इसीलिए ये यानी 40 रातें बड़े तवील अंदाज में लिखी हुई है यहाँ, और अरबी ज़बान में बहुत सारी चीज़ें बहुत खूबसूरत हैं और बहुत ही यूँ समझ लीजिए कॉम्पैक्ट होती हैं, बलीग होती हैं, लेकिन गिनती का मामला जो है ना वो अरबी में उल्टा है, गिनती दूसरी ज़बानों में ज़्यादा खूबसूरत तरीके से लिखी जाती है, अरबी में बड़ी तवील हो जाती हैं गिनती अगर आप लिखें तो। वअदना मूसा सलासीन लैलतन व अतममनाहा बिअश्रिन फतम मिक़ातु रब्बिही अरबईन लैलतन, कि और हमने वादा किया मूसा से 40 रातों का, मुलाकात का वादा हुआ मूसा अलैहिस्सलाम से इस बात के बाद। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने यहाँ दावत तौहीद दी, कौम के अंदर इस्लाह का काम किया, तो शिर्क का एलिमेंट जो है वो दब गया, कौम दोबारा से तौबा की। अब मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने वादा किया था 40 रातों का, ये वादा क्यों किया था, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम जब 40 रातों के लिए कोहे तूर पे जाके अल्लाह की इबादत करते तो अल्लाह से हम कलामी नसीब होती, बातचीत करना अल्लाह से नसीब होता, और अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की हिदायत के लिए तौरात को नाजिल करना चाहता था, मूसा अलैहिस्सलाम को देना चाहता था, तो इसके लिए मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने यह अहद लिया कि तुम 40 दिन तक मुसलसल रोज़े रखो और जो है वो
इबादत करो कोहेतूर पे आके तन्हाई में, तब मेरी हम कलामी जो है, इस हम कलामी का शर्फ जो है तुम्हें नसीब होगा और तौरात जो हम तुम्हें अता करेंगे। तो बड़ी चीज़ें जो होती हैं ना, उनके लिए बड़ी मेहनत भी करनी पड़ती है, और बड़े लोगों को ही अता की जाती हैं क्योंकि वही बड़ी मेहनत के करने की सलाहियत रखते हैं। वक़ाल मूसा लि अखी ही, अब मूसा अलैहिस्सलाम जब जाने लगे तो उन्होंने अपने भाई हारून से कहा, लि अखी हारून अखलफनी फ़ी कौमी, कि ए हारून मेरे बाद मेरी कौम की जिम्मेदारी संभालना। यहाँ पे जो है ना अखलफनी है वर्ड, उसका मतलब होता है मेरे बाद मेरी खिलाफत करना, यानी मुझे रिप्रेजेंट करना अपनी कौम के अंदर, यानी अब मेरी कौम की हिफाजत, मेरी कौम की तमाम जिम्मेदारियाँ मैं तुम्हारे ऊपर छोड़ के जा रहा हूँ। वह असली ही, और इनके दरमियान जो है तुम इसलाह का काम करते रहना, तबलीग का काम करते रहना, झगड़ों और फसाद से बचाते रहना, शिरक और कुफ्र के अनासर डेवलप नहीं होने देना, अल्लाह की रज़ा जोई की तरफ इनको रागिब रखना। व तत्तबिया सबील अल मुफसिद वला तत्तबिया सबील अल मुफसिदीन, और फसाद करने वालों के रास्ते पे हरगिज़ न चलना। गोया ये मूसा अलैहिस्सलाम जानते थे कि हारून भी एक नबी हैं, और यहाँ बहुत बहुत बलीग पहलू है, समझिएगा इस बात को। और अक्सर जो है ये चीज़ हमें ख़ास तौर पर, हमें और आपको समझने की ज़रूरत है कि मूसा अलैहिस्सलाम जानते थे कि हारून क्या हैं, नबी हैं, और नबी मासूम होते हैं, गुनाहों से पाक होते हैं। और जो बुनियादी नसीहतें मूसा अलैहिस्सलाम ने हारून को की हैं, वो ऐसी बात नहीं है जो दूसरे नबी नहीं जानते थे, वो ऐसी बात भी नहीं है कि कोई बहुत गहरे कायनात के राज बता दिए हों, नहीं, बुनियादी नसीहतें की हैं। अब हारून अलैहिस्सलाम चाहते तो गुस्सा कर सकते थे कि मूसा क्या, मैं भी तो अल्लाह का नबी हूँ, मैं नहीं जानता क्या इन बातों को, लेकिन हारून अलैहिस्सलाम ने खामोशी से सुना है उस बात को और नसीहत को कबूल किया है। यहाँ पे एक बहुत नसीहत का पहलू है, बहुत अहम पहलू है कि हम, हमारी कोई हैसियत नहीं है, अगर हमें कोई नसीहत करे तो खामोशी से सुनना चाहिए, है ना, और उस पर ये नहीं कहना चाहिए कि नहीं नहीं मुझे पता है, नहीं नहीं मैं तो ये करता हूँ, अरे मुझे क्या बता रहे हो, तो कॉमन सी बात है, ठीक है, अरे ये तो बहुत आम सी बात है, क्या बता रहे हो, नहीं। अगर वाकई आपको कोई नसीहत करता है, आप हारून से बहुत छोटे हैं और बताने वाला मूसा से बहुत छोटा है, तो इसीलिए आपकी कोई हैसियत नहीं कि बिल्कुल एतराज़ करें, कोई भी नसीहत करें तो खामोशी से सुनना चाहिए। हारून अलैहिस्सलाम वाला ज़र्फ़ होना चाहिए कि नबी होने के बावजूद, इतने बुलंद मकाम पे होने के बावजूद, मासूम अनिल ख़ता होने के बावजूद, उन्होंने खामोशी से उस नसीहत को सुना है। और ये नसीहत कोई ऐसी नसीहत नहीं थी कि बहुत आफाकी राज बताएं, बल्कि बुनियादी दीन की बातें बताई हैं, लेकिन तब भी हारून अलैहिस्सलाम ने खामोशी से इसको सुना है। वला तत्तबिया सबील अल मुफसिदीन, और फसाद करने वालों की राह में बिल्कुल उनकी इत्तबा न करना। गोया ये मूसा अलैहिस्सलाम की वसीयत थी हारून अलैहिस्सलाम को। अब मूसा अलैहिस्सलाम सफ़र पे निकलेंगे कोहे तूर की जानिब, जहाँ से वो तौरात लेके आएंगे। तो ये सारी बातें हैं, इंशाल्लाह इस पे मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ आयत नंबर 142 पे। तो अब इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम पे 143 ऑनवर्ड्स हम पढ़ेंगे। और जो बातें आज कही गई, शॉर्ट में यूँ समझ लीजिए कि बनी इसराइल का शिर्क बयान किया गया, हमारी ज़िंदगियों का अमली शिर्क बयान किया गया, अल्लाह की रज़ा जोई की अहमियत और मखलूक की रज़ा जोई अल्लाह की नाफरमानी के मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखती, तो ये वाला एलिमेंट भी हमारे सामने वाज़ा होने चाहिए। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि लात यानी अतात नहीं है मखलूक की खालिक की माइस, खालिक की नाफरमानी में मखलूक की कोई अतात नहीं, ये वाज़ा हदीस है, ये वाज़ा उसूल है दीन के अंदर। इसको गडमड ना करें, बाज़ लोग इसको गडमड कर देते हैं, कहते हैं कि नहीं किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए और किसी की नाफरमानी भी नहीं करनी चाहिए, वो सारी बातें अपनी जगह सही हैं, लेकिन सही बात को गलत जगह इस्तेमाल ना करें। जहाँ पे अल्लाह की नाफरमानी का मामला आएगा, वहाँ पे मखलूक की अतात, मखलूक की रजामंदी और मखलूक के दिल का पास रखना जो है नहीं देखा जाएगा, ठीक है, क्योंकि असल जो फ़ाइल है, असल जो ख्याल रखने वाला है, असल जो ध्यान रखने वाला है, असल जो मोहब्बत करने वाला और सज़ा देने वाला है, वो अल्लाह की ज़ात है, तो इसको समझना है। तीसरी चीज़ जो हमने समझी वो ये कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जो तबलीग की है तो उनमें अल्लाह की इनामात और उनकी नेमतों का खुसूसन जिक्र किया है, और ये बहुत ही फितरी असलूब है दावत और तबलीग का, जो हमें मूसा अलैहिस्सलाम से सीखना चाहिए। और चौथी चीज़ जो ये है कि मूसा अलैहिस्सलाम से जो वादा किया अल्लाह ताला ने 40 रातों का, उसमें रोज़ा रखना है, उसमें मशक्क़त और मुजाहिदा करना है, फिर अल्लाह ताला उनको तौरात और हम कलामी नसीब फरमाएगा, बात करने की उनको शर्फ़ नसीब फरमाएगा। और पांचवी बात यह कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जो नसीहत की हारून अलैहिस्सलाम को, वो बहुत बुनियादी और दीन की फितरी बातें थी, फिर भी हारून अलैहिस्सलाम ने खामोशी से उस नसीहत को सुना। और ख़ुद इमाम सुफियान सऊरी रहिमुल्लाह का कौल मौजूद है कि मेरे पास बाज़ नौजवान ऐसे आते हैं और मुझे हदीस सुनाते हैं, और मैं उस हदीस की तमाम तुरुख और तमाम सनदों को और तमाम तशरीहात को उस नौजवान के पैदा होने से पहले से जानता हूँ, लेकिन मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम की इज्जत में खामोशी से उस हदीस को सुनता हूँ, ये नहीं कहता कि मुझे मालूम, ठीक, ये हमारे सलफ़ का भी तरीक़ा रहा है, यही वो तरीक़ा है जो हारून अलैहिस्सलाम ने भी इख्तियार किया, और ये तरीक़ा अल्लाह को महबूब भी है। तो इंशाल्लाह इस बात के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करूँगा।
अल्लाह ताला जो बातें हमने की हैं उस पर सबसे बढ़ के मुझे अमल की तौफीक अदा फरमाए और आप लोगों को भी उस पर अमल की तौफीक अदा फरमाए, इसको मज़ीद फैलाने की भी हमें जो है तौफीक अदा फरमाए, और मज़ीद जो है वो कुरान की दावत और दरस कुरान से लोगों को कनेक्ट कीजिए, और अल्लाह ताला इस कनेक्शन को जो है वो हमारी तरफ़ से कबूल करें। वा आखिरु दावाना वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सवाल जवाब के लिए मैं 2 मिनट आप लोगों का इंतज़ार करूँगा।